एक गांव में एक मेहनती किसान रहता था। एक दिन खेत में काम करते समय पेड़ पर बैठा एक रंग बिरंगा तोता उसे देख रहा था। तोता उड़कर नीचे आया और किसान के पास एक बीज गिराया। किसान मुस्कुराया और दोनों ने मिलकर वह बीज मिट्टी में बो दिया। किसान रोज पानी डालता रहा और तोता ऊपर से बीज की रखवाली करता रहा। कुछ दिनों बाद बीज से एक छोटा पौधा निकला और धीरे धीरे वह एक बड़ा फलदार पेड़ बन गया। पेड़ पर ढेर सारे फल लगे तो किसान और तोता दोनों बहुत खुश हो गए। सीख, मिलकर मेहनत करने से हर सपना पूरा होता है। सब्सक्राइब बीजी ग्रिल एनिमेशन।